डॉक्टर एल डी गौतम। प्रेगनेंसी के दौरान खांसी और सर्दी, प्रेगनेंसी में खांसी और सर्दी होना, उसके लिए आइए दवा बताते हैं। सर्दी खांसी बुखार प्रेगनेंसी में, तो जो दवा है वो सेफ दवा होनी चाहिए। एजिथ्रोमाइसिन 500 ओडी रात में। डोलो 650, एजिथ्रोमाइसिन, मुल्टाज एलसी। पेंटाप डीएसआर पाउडर में या लिक्विड में, दोनों। ओआरएस दिन में 3 बार पीना है। सर्दी खांसी है, देखिए दोस्तों, डोलो 650, एजिथ्रोमाइसिन, मुल्टाज एलसी, पेंटाप डीएसआर, ओआरएस। और ओआरएस में लिक्विड और पाउडर दोनों आता है। ज्यादा से ज्यादा प्रेगनेंसी में ओआरएस का सेवन करें। खांसी में मैकबेरी एलस 15 ml 3 टाइम 10 दिन खाइए। और कोई जानकारी चाहिए तो कमेंट के माध्यम में कमेंट कीजिए। धन्यवाद।